प्यारे विद्यार्थियों, एनटीएससी दे बेसलाइन टेस्ट जो कि 31 तरीक नूं मतलब कल नूं तुहाडा होया सीगा, उस दे पार्ट ए मैट मेंटल एबिलिटी टेस्ट दी जिहड़े 15 क्वेश्चन दी वीडियो तुहानूं कल बना के सेंड कीती सीगी। उम्मीद है तुहानूं वधिया तरीके नाल समझ आई होएगी। हुण अज उसी टेस्ट दे सैट मतलब स्कॉलेस्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट विषयों की योग्यता वाला परीक्षा वाला टेस्ट जिहड़ा है उसके 15 क्वेश्चनों के विचों साइंस ते मैथ के क्वेश्चन के हल दस रहे हैं बेटा। छेवां क्वेश्चन जिहड़ा साडे कोल सीगा, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ट्रू फॉर एन इमेज फॉर्म बाय द प्लेन मिरर, समतल दर्पण द्वारा बनाए गए प्रतिबिंब लई हेठ लिखे विचों किहड़ा कथन सही नहीं है। मेरे हिसाब नाल सी ऑप्शन बेटा ढुकवें सिद्ध हुंदी है। छेवें क्वेश्चन लई सी ऑप्शन। सतवां दा यूनिट ऑफ सबट्रैक्टिव इंडेक्सिस अपवर्तन अंक की इकाई, नो यूनिट बेटा डी ऑप्शन। अठवां लाइट इज अ यूनिट टू मेजर द डिस्टेंस ट्रैवल बाय द लाइट इन अ ईयर, प्रकाश द्वारा एक साल विच तय की दूरी ए ऑप्शन। द रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी इज कॉल्ड एक्सेलरेशन, मीन्स सी ऑप्शन। हाउ मच वेलोसिटी विल अ बॉडी गेन इन 5 seconds इफ इट इज मूविंग विद अ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिसिटी ऑफ 1 meter second square, बी ऑप्शन। 11वां क्वेश्चन बेटा हूँ मैथ का है। दो संख्यावां 4:5 के अनुपात विच हन, जे उन्हां दा मासावा 18 है ਤਾਂ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਦਾ ਲਾਸਾ ਬਾਕੀ ਹੋਵੇਗਾ। ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ ਬੇਟਾ ਕੁਸ਼ਚਨ। ਟੂ ਨੰਬਰਸ ਆਨ ਰੇਸ਼ੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਦੋ ਨੰਬਰ ਰੇਸ਼ੋ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਹੋਣ ਅਨੁਪਾਤ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੇ ਹੋਣ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਐਕਸ ਲਗਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਪਹਿਲਾ ਨੰਬਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 4x ਹੋ ਗਿਆ, ਦੂਜਾ ਨੰਬਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 5x ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝਦੇ ਹੋ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਮਾਸਾਵਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਮਾਸਾਵਾ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਹੈ? ਮਾਸਾਵਾ ਦੋ ਰਕਮਾਂ ਦਾ ਮਾਸਾਵਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਂਝੀ ਰਕਮ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ 4 ਅਤੇ 5 ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸਾਂਝਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ 4 ਅਤੇ 5 ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਇੱਕ ਪਾੜੇ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ। ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਂਝਾ ਕੀ ਹੈ? ਐਕਸ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਮਾਸਾਵਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਐਕਸ। ਐਚ ਸੀ ਐਫ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਇਹਨਾਂ ਦੋ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਦਾ ਐਕਸ। ਜਦਕਿ ਮਾਸਾਵਾ ਤਾਂ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਸਾਵਾ 18 ਹੈ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਟੂ ਕੁਸ਼ਚਨ ਐਕਸ ਕਿਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋ ਗਿਆ? 18 ਦੇ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਲੱਗੀ ਬੇਟਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਦੋ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਦਾ ਮਾਸਾਵਾ ਪਤਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮੈਕਸੀਮਮ, ਮੈਕਸੀਮਮ ਹਾਈਐਸਟ ਕੋਮਨ ਫੈਕਟਰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮਹੱਤਵ ਸਮਾਵਰਤਕ। ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਸਾਵਾ ਹੈ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਐਕਸ ਮੰਨਿਆ ਜਾਏਗਾ, ਜੋ ਕਿਉਂਕਿ ਐਕਸ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਂਝਾ ਹੈ। ਬਟ ਐਕਸ ਕਿਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋ ਗਿਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਮਾਸਾਵਾ 18 ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਐਕਸ 18 ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਰਕਮ ਸੀਗੀ 4x, ਅਤੇ 4 × 18 ਮਤਲਬ 72 ਹੋ ਗਈ। ਅਤੇ ਦੂਜੀ ਰਕਮ 5 × 18 ਕਿੰਨੀ ਹੋ ਗਈ? 90। ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਪਤਾ ਕਰ ਲਈਆਂ ਨੇ ਬੇਟਾ, ਇੱਕ 72 ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ 90 ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਲਾਸਾਵਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟਾ। ਹੁਣ 72 ਅਤੇ 90 ਦਾ ਲਾਸਾਵਾ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਸੌਖਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਦੋ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੁਣਾ ਕਰਕੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਲਾਸਾਵਾ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਜੇ ਉਸਨੂੰ ਮਾਸਾਵਾ ਨਾਲ ਭਾਗ ਕਰ ਦਈਏ ਤਾਂ ਵੀ ਸਾਡਾ ਲਾਸਾਵਾ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਪਤਾ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਸਾਵਾ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ? ਲਾਸਾਵਾ ਬਰਾਬਰ ਦੋ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਪੀ ਐਕਸ ਅਤੇ ਜੀ ਐਕਸ ਜੋ ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ ਵਟਾ ਮਾਸਾਵਾ। ਦੋ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਸਭ ਅਸੀਂ ਪਤਾ ਕੀਤੀਆਂ, ਇੱਕ 72 ਇੱਕ 90, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗੁਣਨਫਲ ਵਟਾ ਮਾਸਾਵਾ ਕਿੰਨਾ ਹੈ? 18। 18 × 18, 18 × 72 ਅਤੇ ਗੁਣਾ ਕਰਕੇ ਆ ਗਿਆ 360। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਾਡਾ ਆਪਸ਼ਨ ਕਿਹੜਾ ਆਇਆ ਬੇਟਾ ਜੀ? ਏ ਆਪਸ਼ਨ 11ਵੇਂ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ ਬੇਟਾ ਜੀ। ਉਮੀਦ ਹੈ ਸਮਝ ਆਇਆ ਹੋਏਗਾ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਦੋ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਦਾ ਅਨੁਪਾਤ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਸਾਨੂੰ 4:5 ਬੇਟਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਅਨੁਪਾਤ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਸੰਖਿਆ ਅਨੁਪਾਤ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਸਨੂੰ ਐਕਸ ਨਾਲ ਤੋੜਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਪਹਿਲੀ ਸੰਖਿਆ 4x, ਦੂਜੀ 5x, ਫਿਰ ਮਾਸਾਵਾ ਕੱਢਣਾ ਆ। ਦੋ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਦਾ ਮਾਸਾਵਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਂਝੀ ਰਕਮ, ਸਾਂਝੀ ਰਕਮ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਸ ਸੀਗੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਾਸਾਵਾ 18 ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ, ਤਾਂ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਵੀ 18 ਮੰਨੀ ਜਾਏਗੀ। ਅਤੇ ਜੇ ਐਕਸ 18 ਮਿਲ ਗਿਆ, ਇਟ ਮੀਨਸ 4 × 18 ਅਤੇ 5 × 18 ਸਾਡੀਆਂ ਦੋ ਰਕਮਾਂ ਆ ਗਈਆਂ। ਹੁਣ ਦੋ ਰਕਮਾਂ ਵੀ ਪਤਾ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਸਾ ਵੀ ਪਤਾ ਆ, ਅਤੇ ਲਾਸਾਵਾ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੁੰਦਾ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਦਾ ਗੁਣਨਫਲ ਵਟਾ ਮਾਸਾਵਾ।
संख्यावां नूं गुणनफल च लिखिया, थले मासावा लिखिया, कटिंग कीती ते गुणा करके 360 आंसर आ गया। तो 11वें क्वेश्चन का आंसर साडा आ गया है ए पार्ट। हुण आपां करांगे 12वां क्वेश्चन बेटा। 5 अंकां दी सब तो वड्डी संख्या जो 12, 18 ते 24 नाल वंडन योग है, द 5 डिजिट ग्रेटेस्ट नंबर विच इज़ डिविजिबल बाय 12, 18 एंड 24। बेटा ध्यान नाल समझना इस क्वेश्चन नूं। 5 अंकां दी वड्डी तो वड्डी संख्या तुहानूं सारिआं नूं पता है किहड़ी हुंदी है, 9 नूं 5 वारी लिखदे हो, है ना। देखो बेटा, 5 अंकां दी वड्डी तो वड्डी संख्या असीं लिख ली है 9999, ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ 5 डिजिट हो गया, ठीक है बेटा। हुण आपां कटना आ कि इह नंबर वड्डे तो वड्डा नंबर इन्हां तिन्हां तो भाग हो जाए, तो असीं पहलां इन्हां दा की कढ़ांगे, लसव। लसव कढ़ने लई तुहानूं याद होएगा, सब तो पहले असीं 2 दा पाड़ा लैंदे हां, 2 दे पाड़े ते 12 कदों जांदा है, 2 छिके 12, 2 नौ आया 18, 12 दूनी 24, ठीक है बेटा जी। फिर 2 दा ही पाड़ा लैणा है, जो तक 2 दे पाड़े तक कोई भी अक्खर बचा है, 6 2 3 6 9 2 दे पाड़े ते नहीं आंदा है, 2 छिके 12, जिहड़ा अक्खर 9 दे 2 दे पाड़े ते नहीं आंदा उहनूं नहीं भाग करन पै जाणा। फिर 2 दा पाड़ा लिया, 3 2 दे पाड़े ते नहीं आंदा, 9 भी नहीं आंदा, लेकिन 6 आंदा 3 ते। हुण 2 दा पाड़ा खत्म हो गया, 3 दे पाड़े दी वारी, 3 एकम 3, 3 3 9, 3 एकम 3, फिर 3 दा पाड़ा 1 1 1, ते इह साडे कोल लासवा किन्ना आ गया, 2 दूनी 4, 4 दूनी 8, 8 3 24, 24 3 72, तो लासवा सानूं प्राप्त होया है 72। ते हुण असीं की करांगे, असीं इस संख्या नूं 72 नाल भाग करांगे, ठीक है। देखो जी बेटा, 72 एकम 72, बकाया बच गया 7, ते उपरों 2 उपरों आ गया 9। हुण आपां करना है 72 नूं 3 नाल करके देखदे हां, 3 दूनी 6, 7 3 21, 3 बकाया 6 बकाया उपरों उतार लिया 9। हुण 72 नूं आपां गुणा करके देख लैने 8 नाल, 576 बकाया 3, 13 चू 7 गए 6, उपर उतार लिया 9, फिर 576 ही आ गया, 839 दा 839 बिल्कुल सेम ही आ गया 576, बकाया फिर 6363 आ गया बेटा जी। हुण जदों असीं भाग किया, सानू मिलिया बकाया 63, असी इस बकाए नूं अपने नंबर दे विचों घटाना हुंदा है बेटा, इहदा मतलब सानू जिहड़ी लोड़ींदा नंबर मिलिया, लोड़ींदी संख्या साडे कोल आएगी 9999, 9 दे विचों 63 घटा के, ते 999 हुण 63 घटाने आ बेटा जी, ते इधरों आ गया 3, इधरों आ गया 6, 999 ते 36, मतलब साडे कोल ऑप्शन हैगी बेटा, देखो सी ऑप्शन, इहदा मतलब 12वें क्वेश्चन की साडे कोल ऑप्शन किहड़ी आ गई है सी। उम्मीद है तुहानूं समझ आया होएगा कि किस तरीके नाल असीं वड्डी तो वड्डी कोई भी संख्या पता करनी होवे जो कि 3 रकमां नाल भाग योग होवे, तां उसनूं करन लई असीं की करदे हाँ, उसनूं करन लई असीं वड्डी तो वड्डी संख्या तां पता ही है 9 9 नाल लिखी जाती है, तो 3 संख्यावां दा लासवा कढ़दे हाँ, तो उस लासवा दे आंसर नाल इहनूं भाग करके जो बाकी आंदा है वह संख्या के विचों घटा देंगे। तो इस तरह 12वां क्वेश्चन भी सानूं समझ लग गया होएगा। हुण 13वां क्वेश्चन करांगे। 13वें क्वेश्चन दे विच कहिंदा है कि के दी कीमत जदों समीकरण दिस अते दिस दे अनंत हल होण, वैल्यू ऑफ के फॉर विच द इक्वेशन दीज एंड दिस हैव इनफाइनाइट नंबर ऑफ सोल्यूशनस। मैं समीकरण लिख लई, अनंत हल का फॉर्मूला होंदा है ए वन बटा ए टू इक्वल टू बी वन बटा बी टू एंड इज इक्वल टू सी वन बटा सी टू, मतलब 2/4, 3/k, 5/10। इहदा मतलब पहले 2 रकमां उठाइया तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन की किन्ना आ गया 2k बराबर है 12, तो k आ गया 12/2, कट के आ गया 6। तो सी ऑप्शन 13वें क्वेश्चन की सानू बहुत ही सौखा क्वेश्चन आया, सी ऑप्शन दे नाल असीं 13वां क्वेश्चन कंप्लीट किया है। 14वें क्वेश्चन दे विच कहिंदा एक बहुपदी बनाओ जिसते 0 दिते बहुपद दे उलट क्रम हों। ध्यान नाल समझना बेटा, फॉर्म पॉलीनोमियल हूज़ जीरोज़ आर रेसिप्रोकल ऑफ द जीरोज़ ऑफ दिस,
हुण जेकर किसी समीकरण दे जीरो किसी दूजे समीकरण दे रेसिप्रोकल ने तो वह समीकरण कीड़ी हुंदी है। बेटा याद रखना है जदों भी किसी समीकरण नू एक समीकरण दिती होवे तो सानू क्या होवे कि नवी समीकरण दसो जिस ते सिफर इस दिती समीकरण दे सिफरां दा उलट होवे तो याद रखो ए ते सी आ पहला तो अखीला अखर आपस में चेंज हो जाता है मतलब 2x² - 7x + 6 तो दूजा ऑप्शन 2x² - 7x + 6 तुहाडा आंसर आ जाता है बी ऑप्शन इज़ द राइट आंसर। उम्मीद तुहानू समझ आया होगा बेटा जदों भी कोई क्वेश्चन आवे कि एक समीकरण दिती है तुसी एक नवी समीकरण बनाओ जिस समीकरण दे सिफर इस समीकरण दे सिफर उलट होन तो तुसी सिर्फ ए पहले ते दूजे अक्खर नू चेंज करना होंदा है। ठीक है बेटा 15वां क्वेश्चन देखो एक जार विच 24 बंटे हैं उन्हां विचों कुछ हरे ते कुछ नीले देखो टोटल कुल बंटे किन्ने ने कुल बंटे ने 24 ठीक है कुछ हरे ने कुछ नीले ने हरे कुछ पता नहीं किन्ने ने नीले पता नहीं किन्ने ने अगे देखते हैं जे एक बंटे नू जार चों अचानक बाहर कढ़िया गया तो इस बंटे दे हरे होने की संभावना 2/3 है तो नीले बंटिया की गिनती लभो ध्यान सुनना है अ जार कंटेन 24 मार्बल्स हूँ मैंने एक गल दसो हरे मार्बल कढ़न का मान लो हरे बंटे सिगे एक्स तो नीले सिगे वाई तो कुल बंटे सिगे 24 हूँ हरे बंटे कढ़न की संभावना की होएगी थले टोटल 24 आना है उपर हरे बंटे किन्ने सिगे एक्स बराबर 2/3 क्योंकि हरे बंटे ध्यान समझो ना कुल बंटे दिते गए 24 हरे नहीं पता सी मान ले एक्स नीले नहीं पता सी मान ले वाई तो हरे बंटे होने की संभावना दिती गई 2/3 हूँ हरे बंटे होने की संभावना का फॉर्मूला होंदा है नीचे 24 पक्का क्योंकि कुल बंटे उपर हरे बंटे एक्स ने तो ये आंसर ये बराबर हो गया ना 2/3 दे तो 24 नूं भेज लिया मैं उपर 2 दे कोल तो एक्स आ गया 2 × 24/3 3 × 3 = 24 तो एक्स किन्ना आ गया बेटा जी 16 मतलब हरे बंटे आ गए 16 कुल सीगे 24 जे कुल बंटे 24 से हरे बंटे 16 आ गए तो बकाया किन्ने बचे नीले बंटे किन्ने होए फिर नीले बंटे तुहाडे कोल होए 24 दे विच्चों 16 घटा के 8 इहदा मतलब तुहाडा ऑप्शन किहड़ा बनता देखो डी ऑप्शन होगा नीले बंटे। इस तरह असी सारे 15 दे 15 क्वेश्चन कंप्लीट कर लेने बेटा जी उम्मीद है तुहानू समझ आए होणगे जेकर मेरी वीडियो वधिया लगी होवे तुहानू मेरे कराए हुए क्वेश्चन समझ आए होण तां वध तों वध इस वीडियो नू शेयर करो तो मेरे चैनल नू सबसक्राइब करन तों ना हटियो क्योंकि मेरे वल्लों बनाई गई वीडियो साडे फोन ते ऑटोमैटिकली शो हो जाणगियां तुहानू किसे तों मंगण दी लोड़ नहीं पएगी मेरी वीडियोज़ नू ठीक है ना।